बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आज 10 दिसंबर है 2025 और हमने दराज से एक ऑर्डर किया था। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। दराज से हमने वॉशिंग मशीन ऑर्डर की थी हायर की। ये ऑर्डर की हुई थी, तो ये अभी डिलीवर होने वाली है। ये TCS के ज़रिए से आ रही थी। ये जी ऑर्डर हमने जनरेट किया था जी 2 दिसंबर को, 2 दिसंबर, और आज 10 डेट हो गई। आज डिलीवर हो रही है। ये इनके डिलीवरी का तो मुझे गिला है, क्योंकि इन्होंने डिलीवरी डेट जो दी हुई है 17 दिसंबर से 24 दिसंबर। डिलीवरी इनकी फ्री है, ठीक है। और वॉशिंग मशीन भी आपको दिखाता हूँ कौन सी है। ये वॉशिंग मशीन है, ये वाली। ये 11 सेल से हमने परचेज़ की है और 10 साल की ये वारंटी भी है। लेकिन इनका इशू यही है कि ये चैट पे रिस्पांस तो देते हैं, लेकिन ना ये डिलीवरी बहुत लेट देते हैं, ठीक है। डिलीवरी आप खुद अंदाज़ा करें कि डिलीवरी इन्होंने 17 दिसंबर लिखा हुआ है इसका, तो ये काफ़ी लेट डिलीवरी दे रहे हैं। लेकिन डिलीवर आज हो रही है 10 दिसंबर को, ठीक है। और डेट इन्होंने काफ़ी आगे की दी हुई है। तो अभी TCS वाले से मेरा रब्ता हुआ है, वो डिलीवर करने आ रहा है यहाँ पे। तो आगे आपको ना सारा उसकी अनबॉक्सिंग भी दिखाते हैं और उसकी क्वालिटी भी, और उसके साथ क्या क्या चीज़ें हैं और कैसी वॉशिंग मशीन है, ये सारा रिव्यू इंशाल्लाह जो है ना हम इस वीडियो के अंदर शेयर करेंगे अपने कस्टमर्स के साथ और अपने व्यूअर्स के साथ, जो यूट्यूब के ऊपर जो हमारे मौजूद हैं उनके साथ हम ये एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। और दराज का ये, वैसे तो दराज से बहुत सारी चीज़ें हम लेते रहते हैं, लेकिन इस तरह का हमारा ये फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है। तो ये इंशाल्लाह हम अपने कस्टमर्स के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ हम शेयर करेंगे इंशाल्लाह। आज मौसम भी काफ़ी क्लाउडी है और सर्दी, दिसंबर का महीना, आपको अंदाज़ा है कि सर्दी काफ़ी होती है। बहरहाल अल्लाह खैर करेगा। अभी जो भी स्टेटस होगा हम आपको इस वीडियो में शेयर करते हैं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जनाब, खड़े खरीद है, ठीक ठाक। ये ना मैं तो बड़ा परेशान है, मैं ना पता नहीं क्यों नहीं आनी भाई। अच्छा, ठीक ठीक। ये जी डिलीवरी आ गई है हमारी। ये जी आखिरकार वॉशिंग मशीन पहुंच गई है। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं सारा। पक्का ना प्यार। ये जी वॉशिंग मशीन है, आप देख रहे हैं। काफ़ी समझो कि पैकिंग तो काफ़ी अच्छी है। ये देखें, नीट एंड क्लीन है बिल्कुल ही। और ये इसका यूज़र मैनुअल है, ये आप देखें, यूज़र मैनुअल है ये सारा कंपनी का। इसमें वारंटी कार्ड भी होगा उम्मीद है। और ये काफ़ी खुली है मशीन है, अंदर से काफ़ी खुली है, यानी कि काफ़ी कैपेसिटी है इसकी। है बिल्कुल हल्की सी, टोटल प्लास्टिक मटेरियल है, लेकिन यानी बिल्कुल न्यू, ब्रांड न्यू है, अच्छे वाली। बाकी भी आपको दिखाते हैं। अब डब्बे से बाहर निकाल के आपको दिखाते हैं। ये जी इसकी आउटलुक है, मशीन की आउटलुक आप देख लें। ये इसके सारा मेन फंक्शन लिखा हुआ है सारा। ये इसकी आउटलुक आप देखें। साइज़ में नॉर्मल साइज़ है बिल्कुल, एक आम फैमिली के लिए, छोटी फैमिली के लिए। लेकिन जो है अंदर कैपेसिटी इसकी काफ़ी है, कैपेसिटी इसकी काफ़ी है।
ये हायर है। आवाज़ इसकी हल्की आवाज़ है, इतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं है, आवाज़ भी ठीक है इसकी, अच्छी है, यानी कि बहुत ज़्यादा शोर शराबा नहीं है इसका।